ये वॉशिंग मशीन आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये बॉश कंपनी का न्यूली लॉन्च फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है। एंड ये वाला पर्टिकुलर मॉडल मैंने अपने होम यूज़ के लिए परचेज़ किया है। बॉश की सीरीज 6 कैटेगरी का ये मॉडल है जो आता है 8 केजी कैपेसिटी के अंदर। एंड बॉश की जो 8 केजी कैपेसिटी में जितने भी मॉडल्स आते हैं, ये उनका सबसे टॉप मॉडल है, मतलब सबसे टॉप कैटेगरी का ये मॉडल है। और बॉश ने ये नया मॉडल अभी कुछ टाइम पहले लॉन्च किया था अपनी फ्रंट लोड कैटेगरी के अंदर। तो कई सारे नए फीचर्स बॉश ने इसके अंदर इंट्रोड्यूस किए थे। तो इसके ऊपर कंप्लीट इन्फॉर्मेटिव वीडियो का लिंक आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, तो जाके आप उस कंप्लीट वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं।